दोस्तों आप देख सकते हो चिड़ियों ने पूरा दाना ख़त्म कर दिया है। बहुत खुशी होती है दोस्तों। हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दाना डालने आया था तो मैंने ये 15-20 दिन पहले मैंने ये बनाया था बोतल में थोड़ा दाना डाल के इसको वहाँ पे लटका दिया था मैंने। तो आज जब मैं आया तो मैंने देखा ये पूरा दाना पक्षियों ने खा लिया है। तो मेरे को बहुत खुशी हुई, दिल से खुशी हुई। तो फ़िलहाल आज फिर हम दाना डालते हैं। फिर मैं रोज़ ऐसे ही डाल के जाया करूँगा, लेकिन रोज़ तो डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हफ्ते में एक बार मैं जब इसमें डाल देता हूँ तो एक हफ़्ता पूरा पक्षियों के लिए निकल जाता है। तो अच्छा लगता है गाइस, पक्षियों के लिए दाना डालना। पानी का जहाँ पे बोतल में पानी रख देना या किसी बर्तन में पानी रख देना, ये पूरे यहाँ पे पक्षी ही पक्षी है, क्योंकि यहाँ पूरा हरियाली है तो पक्षी बहुत रहते हैं। तो गर्मियाँ हैं, पक्षियों के लिए थोड़ी आसानी रहती है, क्योंकि गर्मियों में पक्षियों को दाना आसानी से नहीं मिल पाता और पानी भी नहीं मिल पाता। अगर हम थोड़ा सा ये 10 मिनट निकाल के 5 मिनट निकाल के पक्षियों के लिए दाना और पानी रख सकते हैं, ये हमारे लिए एक इंसानियत की बात है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। दोस्तों आप देख सकते हो सुबह सुबह कितने पक्षी है यहाँ पे।